हेलो स्टूडेंट्स, हाउ आर यू। स्वागत है आपका SVGMS साइंस क्लासेज में। ये NCERT क्लास 8 के चैप्टर नंबर 8 विंड स्टॉर्म एंड साइक्लोन का पार्ट नंबर 4 है। और इस पार्ट से पहले हमने थंडर स्टॉर्म एंड साइक्लोन के बारे में स्टडी कर लिया था। और इसमें हमने थंडर स्टॉर्म क्या होता है, साइक्लोन कैसे बनता है, इसके बारे में अच्छे से स्टडी किया था। और मैंने आपको इसके लिए एक एनिमेटेड वीडियो भी दिखाया था। तो आई होप आपको ये बहुत अच्छे से समझ में आया होगा कि साइक्लोन यानी चक्रवात बनता कैसा है। आज हम डिस्ट्रक्शन कॉज्ड बाय साइक्लोन इस टॉपिक को स्टडी करने वाले हैं, जो कि अपने चैप्टर का लास्ट टॉपिक है। तो आप अंत तक बने रहिए मेरे साथ और पूरे वीडियो को वॉच कीजिए। यदि आप चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब भी कर लें और बेल आइकन को भी दबा लें। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं। डिस्ट्रक्शन कॉज्ड बाय साइक्लोन यानी कि जो चक्रवात आते हैं उनसे कितना विनाश होता है, किस तरह से विनाश होता है, उसके बारे में यहाँ पर पढ़ना है। साइक्लोन कैन बी वेरी डिस्ट्रक्टिव। साइक्लोन बहुत ज़्यादा विनाशकारी हो सकते हैं। स्ट्रॉन्ग विंड्स पुश वाटर टुवर्ड्स द शोर इवन इफ द स्टॉर्म इज हंड्रेड्स ऑफ किलोमीटर अवे। तो जब साइक्लोन आता है तो बहुत तेज़ हवाएं, बहुत अधिक तेज़ गति से हवाएं चलती हैं और वे साइक्लोन को किनारे की तरफ धकेल देती हैं। जबकि जो हंड्रेड्स ऑफ किलोमीटर अवे होता है हमारा साइक्लोन, फिर भी किनारे की तरफ बहुत अधिक तेज़ गति से हवाएं चलती हैं। दीज आर द फर्स्ट इंडिकेशन ऑफ एन अप्रोचिंग साइक्लोन। और यह किसी भी साइक्लोन के आने की प्रथम सूचना होती है या इंडिकेशन होता है। द वाटर waves produced by the wind are so powerful that a person cannot overcome them। और समुद्र में बहुत ऊंची ऊंची लहरें उठने लगती हैं और इतनी ऊंची और शक्तिशाली वे लहरें होती हैं कि कोई भी व्यक्ति, मनुष्य उनको पार नहीं कर सकता। द लो प्रेशर इन द आई लिफ्ट्स वाटर सरफेस इन द सेंटर। जो आई होती है साइक्लोन की, वहाँ पर लो प्रेशर का रीजन बन जाता है और हमने देखा था कि वहाँ पर हवाएं नीचे से ऊपर की ओर चलती हैं। तो ये हवाएं क्या करती हैं कि वाटर सरफेस को ऊपर की ओर उठा देती है, जिससे कारण वहाँ पर लहरें बहुत ऊंची ऊंची उठती हैं। द राइजिंग वाटर में बी एज हाई एज 3 to 12 मीटर। और ये जो लहरें होती हैं समुद्र के जल की, ये 3 से 12 मीटर तक ऊंची हो सकती हैं और 12 मीटर काफ़ी ऊंचा होता है। इट appears like a water wall moving towards the shore। और ऐसा लगता है कि पानी की एक बहुत बड़ी दीवार किनारे की तरफ आगे बढ़ रही है। एज ए रिजल्ट द सी वाटर एंटर्स द लो लाइंग कोस्टल एरिया। और इस तरह से जो सी वाटर होता है, समुद्र का पानी होता है, वह कोस्टल एरियाज़ में जो समुद्र तटीय इलाके होते हैं वहाँ पर घुस जाता है, कोजिंग सीवियर लॉस ऑफ लाइफ एंड प्रॉपर्टी। और उस जल में, पानी की लहरों में बहुत गति होती है, वह बहुत ऊंची ऊंची होती है। इस कारण से वहाँ पर प्रॉपर्टी में, यानी जो मकान वगैरह होते हैं, उनमें बहुत नुकसान पहुँचता है और वहाँ पर पेड़ पौधे, जीव जंतु भी वहाँ पर उनको भी लॉस होता है, हानि होती है। इट ऑल्सो रिड्यूसेज द फर्टिलिटी ऑफ सॉइल। इसके अलावा इसके कारण मिट्टी की उर्वरता भी यहाँ पर कम हो जाती है, क्योंकि जो ऊपरी परत होती है मिट्टी की, उसको ये हटा देते हैं। कंटिन्यूस हैवी रेनफॉल में फर्दर वर्सन द फ्लड सिचुएशन। तो इस तरह से वहाँ पर लगातार कंटिन्यूस रेनफॉल भी होती रहती है। इसके कारण वहाँ पर जो बाढ़ की समस्या होती है वह और अधिक भयावह हो जाती है। हाई स्पीड विंड अकम्पनिंग अ साइक्लोन कैन डैमेज हाउसेज, टेलीफोन्स एंड अदर कम्युनिकेशन सिस्टम, ट्रीज etc। तो यहाँ पर जो हाई स्पीड विंड्स होती हैं जो कि साइक्लोन यानी चक्रवात के साथ साथ चलती हैं, वे हाउसेज को, घरों को डैमेज करती हैं। टेलीफोन्स को, यानी जो टेलीफोन के टावर होते हैं, खंभे होते हैं, टेलीफोन लाइंस होती हैं, उनको बर्बाद कर देते हैं। और जो दूसरे कम्युनिकेशन सिस्टम होते हैं, संचार के माध्यम होते हैं, टीवी, रेडियो वगैरह, उनके भी वह काफ़ी प्रभावित करती है। और ट्रीज़ जो होती हैं वह जड़ से उखड़ जाती हैं। इतनी तेज़ आंधियाँ चलती हैं, बहुत तेज़, जिससे कि ट्रीज़ भी जड़ से उखड़ जाती हैं। कोजिंग ट्रिमेंडस लॉस ऑफ लाइफ एंड प्रॉपर्टी। इस तरह से वहाँ पर लाइफ और प्रॉपर्टी का बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। कई लोग मारे जाते हैं और घर तबाह हो जाते हैं, कई लोग बेघर हो जाते हैं। अ साइक्लोन इज़ नोन बाय डिफरेंट नेम इन डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द वर्ल्ड। ये जो चक्रवात होता है, साइक्लोन होता है, इसको विश्व में अलग अलग जगह पर अलग अलग नाम से जाना जाता है। इट इज़ कॉल्ड हरिकेन इन द अमेरिकन कॉन्टिनेंट। और जो हमारा अमेरिका उपमहाद्वीप है वहाँ पर इसको हरिकेन कहा जाता है। ठीक है। इन फिलीपींस एंड जापान इट इज़ कॉल्ड टाइफून। और फिलीपींस और जापान में इसको टाइफून कहा जाता है। ठीक है। जो नॉर्थ पैसिफिक ओशियन है अपना, वहाँ पर
जापान है, फिलीपींस है, तो इसको टाइफून कहा जाता है। ठीक है, ऑस्ट्रेलिया के आसपास इसे साइक्लोन कहा जाता है। इसके अलावा ये जो अमेरिका है, नॉर्थ अमेरिका और दक्षिण अमेरिका के बीच में इसको हरिकेन कहा जाता है। ठीक है, दोनों साइड पे यहाँ पर हरिकेन लिखा हुआ है, और अपने इंडिया की तरफ इसको साइक्लोन कहा जाता है, इंडियन ओशियन की तरफ। ठीक है, तो इस तरह से इसके अलग अलग पार्ट में इसको नाम दिए गए हैं, इसको भी आप थोड़ा ध्यान रखें और नोट करके रखें। ओके, देन आवर नेक्स्ट टॉपिक इज टोर्नेडो। टोर्नेडो का मतलब होता है बवंडर। आपने देखा होगा बहुत सी बार बवंडर आ जाते हैं, तो आप इनको इधर डायग्राम में भी देख पा रहे होंगे। इन आवर कंट्री दे आर नॉट वेरी फ्रिक्वेंट। हमारे कंट्री में टोर्नेडो बहुत ज़्यादा क्रमिक नहीं होते हैं, मतलब वे बहुत ज़्यादा नहीं आते हैं। और टोर्नेडो इज अ डार्क फनल शेप्ड क्लाउड दैट रीचेज फ्रॉम द स्काई टू द ग्राउंड। ये जो टोर्नेडो होता है, बवंडर होता है, ये डार्क फनल शेप्ड होता है। जैसे चक्रवात आता है उसी तरह से भी फनल शेप्ड होता है, हालांकि इनका डायमीटर व्यास थोड़ा कम होता है साइक्लोन की तुलना में। तो ये स्काई से ग्राउंड की तरफ वायु का घूमता हुआ एक कॉलम होता है। मोस्ट ऑफ द टोर्नेडोज आर वीक। ज़्यादातर टोर्नेडो बहुत कमज़ोर होते हैं। अ वायलेंट टोर्नेडो कैन ट्रेवल एट स्पीड ऑफ अबाउट 300 किलोमीटर पर आवर। लेकिन कोई टोर्नेडो जो बहुत ज़्यादा विनाशकारी हो जाता है, हिंसक हो जाता है, वह 300 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से ट्रेवल कर सकता है। टोर्नेडो में फॉर्म विद इन साइक्लोन। और हमारे जो चक्रवात होते हैं उनके अंदर भी टोर्नेडो बन सकते हैं। द होल कोस्ट लाइन ऑफ इंडिया इज वल्नरेबल टू साइक्लोन। हमारा जो तटीय इलाका है इंडिया का, वह साइक्लोन के लिए काफ़ी संवेदनशील है। मतलब तटीय इलाकों में वहाँ पर चक्रवात आते रहते हैं, पर्टिकुलरली द ईस्ट कोस्ट, और ख़ास तौर से आपका जो पूर्वी तटीय इलाका है, ठीक है, तमिलनाडु, चेन्नई, उड़ीसा वाला, इधर आपके साइक्लोन ज़्यादा आते हैं। द वेस्ट कोस्ट ऑफ इंडिया इज लेस वल्नरेबल टू साइक्लोन स्टॉर्म, साइक्लोनिक स्टॉर्म बोथ इन टर्म्स ऑफ इंटेंसिटी एंड फ्रीक्वेंसी ऑफ द साइक्लोन। लेकिन जो वेस्ट कोस्ट है, पश्चिम तटीय इलाका है, जिधर आपके केरला है, मुंबई है, ठीक है, गुजरात है, इस कोस्ट की तरफ आपके साइक्लोनिक स्टॉर्म बहुत कम आते हैं, चक्रवाती तूफान बहुत कम आते हैं, और उनकी जो तीव्रता होती है, यदि गलती से आ भी जाते हैं तो वे काफ़ी कमज़ोर होते हैं। उनकी तीव्रता कम होती है, इंटेंसिटी मतलब कमज़ोर होती है, और उनकी फ्रीक्वेंसी भी कम होती है, मतलब वे कम ही पश्चिमी घाट की तरफ या पश्चिमी तटीय इलाकों की तरफ साइक्लोन आते हैं। ठीक है, और यहाँ पर ऊपर टोर्नेडो क्या होता है, टोर्नेडो से कैसे बचा जाना चाहिए, इसके बारे में एक बॉक्स में जानकारी दी गई है, तो इसको भी हम पहले पढ़ लेते हैं। द डायमीटर ऑफ अ टोर्नेडो कैन बी एज स्मॉल एज अ मीटर एंड एज लार्ज एज अ किलोमीटर और इवन वाइडर। तो जो टोर्नेडो होता है यह वेरिएबल साइजेज में होता है, मतलब ये 1 मीटर भी इसकी साइज हो सकती है, डायमीटर हो सकता है, और यदि यह बड़ा टोर्नेडो हुआ तो इसकी साइज, इसका डायमीटर 1 किलोमीटर या इससे भी अधिक चौड़ा हो सकता है। द फनल ऑफ अ टोर्नेडो सक्स डस्ट, डेब्रिज एंड एवरीथिंग नियर इट एट द बेस। जो फनल होती है टोर्नेडो की, ये डस्ट को अपनी ओर खींच लेता है, और जो भी नीचे कचरा पड़ा होता है, मिट्टी होती है, उसको बेस की तरफ से यानी पृथ्वी की तरफ से अपनी ओर ये खींच लेता है और उसको ये ऊपर उठा लेता है। और ऐसा क्यों होता है? ड्यू टू लो प्रेशर। जिस तरह से चक्रवात में आई बनती है, उसी तरह से इसमें भी बीच में एक कैनाल बनती है आई वाली, तो उसमें लो प्रेशर होता है और सारी चीज़ें ऊपर उठना शुरू हो जाती हैं। एंड थ्रोज देम आउट नियर द टॉप, और सारी चीज़ें नीचे से ऊपर की ओर जाती हैं और ऊपर ले जाकर उनको फेंक देती हैं। हियर आर फ्यू अकाउंट्स ऑफ द सर्वाइवर्स ऑफ टोर्नेडोज। यहाँ पर जो कुछ टोर्नेडो से ग्रसित हुए हैं लोग, जो उनसे जीवित बचे हैं, उनके यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल दिए गए हैं फ्रॉम डिस्कवरी चैनल। और ये डिस्कवरी चैनल में इनका इंटरव्यू लिया गया था। यंग डिस्कवरी सीरीज नाम से उसमें प्रोग्राम था, उसमें उन लोगों ने क्या यहाँ पर अपने इंटरव्यू दिए, उसका यहाँ पर जिक्र किया गया है। आई सॉ द क्लाउड कमिंग एंड ट्राइड टू टेक शेल्टर इनसाइड। उसने देखा कि टोर्नेडो उसकी तरफ आ रहा है और वह घर की तरफ शरण लेने के लिए, घर में घुसने के लिए आगे बढ़ा। बट एज सुन एज आई रीच फॉर द डोर नॉब, और जैसे ही वह डोर नॉब यानी कि दरवाजे के पास पहुंचा, द हाउस टुक ऑफ इन द स्काई, उसका जो हाउस था, घर था, वह स्काई में, आकाश में उड़ गया। आई वॉज नॉट हर्ट एट ऑल, लेकिन उसको कुछ नहीं हुआ, वह उसकी जगह पर खड़ा रहा। उसका घर क्या हुआ? हवा में ऊपर उड़ गया पूरा का पूरा। तो आप देख सकते हैं ये कितनी भयावह स्थिति हो सकती है। आफ्टर द स्टॉर्म
वी हैड टू क्लीन द डेब्रिस फ्रॉम द व्हीट फील्ड। और यहाँ पर एक दूसरा व्यक्ति कहता है कि स्टॉर्म जाने के बाद, टॉर्नेडो जाने के बाद हमने जो हमारे फील्ड थे, गेहूं के खेत थे, वहाँ पर कचरे को साफ करना शुरू किया। वी पिक्ड अप स्प्लिंटर्ड बोर्ड्स एंड ट्री ब्रांचेस। हमने वहाँ पर जो बोर्ड्स होते हैं, जो सड़कों के किनारे पर बोर्ड लगे होते हैं लोहे के या प्लास्टिक के, वे सभी बोर्ड्स वहाँ पर टूटे फूटी अवस्था में थे, हमने उनको उठाया। और साथ में ट्री की ब्रांचेस भी वहाँ पर उन्हें मिली, एज वेल एज डेड चिकन्स विद देयर feathers blown off and rabbits look like they have been skinned। और साथ ही उनको वहाँ पर डेड चिकन्स, मृत मुर्गियाँ भी मिली जिनके जो पंख थे वे बिल्कुल उड़ चुके थे, मतलब उनके पंख बिल्कुल साफ हो चुके थे। और वहीं पर उन्हें रेबिट भी दिखे, कुछ खरगोश भी दिखे जिनको ऐसा लग रहा था देखने पर कि उनकी चमड़ी, जो उनकी खाल होती है, उसको उतार लिया गया है। इस तरह से उनकी बहुत खतरनाक हालत हो जाती है। जो भी टॉर्नेडो की चपेट में आता है उसकी स्किन भी उतर जाती है। तो कुछ टॉर्नेडो जो होते हैं वह बहुत हानिकारक हो सकते हैं, बहुत ज़्यादा भयावह हो सकते हैं। अ टॉर्नेडो शेल्टर इज अ रूम सिचुएटेड डीप इनसाइड और अंडरग्राउंड हैविंग नो विंडोज। एक टॉर्नेडो शेल्टर बनाया जाता है ऐसे इलाकों में जहाँ टॉर्नेडो ज़्यादा आते हैं, वहाँ पर टॉर्नेडो का शेल्टर बनाया जाता है। और ये ऐसा कमरा होता है जो कि अंडरग्राउंड होता है, यानी घर के नीचे बेसमेंट में बना होता है, जिसमें कोई खिड़की वगैरह नहीं होती है। और अदरवाइज इट इज़ बेटर टू शट विंडोज़ एंड टेक शेल्टर अंडर अ टेबल। और इसके अलावा यदि टॉर्नेडो आ जाता है, आपके पास टॉर्नेडो शेल्टर नहीं बना हुआ है, तो आपको विंडो को क्लोज कर लेना है और टेबल के नीचे आपको शेल्टर लेनी है। या फिर आपकी जो वर्क बेंच है जहाँ पर आप बैठकर काम करते हैं, वेयर डेब्रिस कैन नॉट रीच, जहाँ पर जो कचरा होता है वह नहीं पहुँच सकता टॉर्नेडो की शक्तिशाली आंधी से, तूफान से, तो ऐसी जगह पर आपको छुपना होता है। वन हैज़ टू डाउन ऑन नीज प्रोटेक्टिंग हेड एंड नेक यूजिंग आर्म। और एक व्यक्ति जिसके आसपास टॉर्नेडो आ गया है उसको अपने घुटनों के बल बैठकर अपने सिर को छुपा लेना चाहिए, जैसे कि यहाँ डायग्राम में ऊपर दिखाया गया है। इस तरीके से आप अपने आप को क्या कर सकते हैं, प्रोटेक्ट कर सकते हैं। ठीक है। नाउ आवर नेक्स्ट टॉपिक इज इफेक्टिव सेफ्टी मेजर्स। यदि आप साइक्लोन से टकराते हैं या आपके आसपास टॉर्नेडो आता है तो क्या क्या सेफ्टी मेजर, सुरक्षात्मक उपाय करने चाहिए। अ साइक्लोन फोरकास्ट एंड वार्निंग सर्विस। आपके आसपास साइक्लोन फोरकास्ट यानी कि जो चक्रवात होते हैं इनकी भविष्यवाणी करने के लिए और वार्निंग सर्विस होनी चाहिए। रैपिड कम्युनिकेशन ऑफ वार्निंग्स टू द गवर्नमेंट एजेंसीज, द पोर्ट्स, फिशरमैन, शिप्स एंड द जनरल पब्लिक। और जो लोग होते हैं, जो पोर्ट्स होते हैं जहाँ पर बंदरगाह होते हैं, समुद्रों के आसपास फिशरमैन होते हैं, शिप होते हैं, जहाज होते हैं, और जो तटीय इलाकों के आसपास रहने वाली लोकल पब्लिक होती है, वहाँ पर गवर्नमेंट एजेंसीज के द्वारा समय समय पर सूचनाएं भेजती रहनी चाहिए। कंस्ट्रक्शन ऑफ साइक्लोन शेल्टर्स इन द साइक्लोन प्रोन एरियाज। इसके अलावा जो साइक्लोन प्रोन एरियाज है, मतलब जहाँ पर साइक्लोन आने की संभावनाएं ज़्यादा होती हैं, जो ज़्यादा संवेदनशील इलाके होते हैं, वहाँ पर साइक्लोन शेल्टर बनाए जाने चाहिए। जैसे हमने ऊपर पढ़ा कि ये अंडरग्राउंड साइक्लोन शेल्टर होते हैं जिनमें विंडोज़ वगैरह नहीं होती है। एंड एडमिनिस्ट्रेटिव अरेंजमेंट्स फॉर मूविंग पीपल फास्ट टू सेफर प्लेस। इसके अलावा वहाँ पर जो प्रशासन होता है, एडमिनिस्ट्रेशन होता है, उनकी ऐसी व्यवस्था होनी चाहिए कि लोग जल्दी से सुरक्षित स्थानों पर पहुँच जाएँ। देन एक्शन ऑन द पार्ट ऑफ द पीपल। यहाँ पर यह तो हमारे गवर्नमेंट की तरफ से की जाने वाली सुविधाएं थी, अब लोगों को अपने स्तर पर क्या एक्शन लेना चाहिए जब भी इस तरह की कोई दुर्घटना होने वाली होती है, साइक्लोन वगैरह या टॉर्नेडो आने वाला होता है। वी शुड नॉट इग्नोर द वार्निंग्स इशूड बाय द मीटेरोलॉजिकल डिपार्टमेंट थ्रू टीवी, रेडियो और न्यूज़पेपर। तो जब भी ऐसी कंडीशन होती है, चक्रवात वगैरह आते रहते हैं, तो जो हमारा मौसम विज्ञान संबंधी प्रशासन है, मीटेरोलॉजिकल डिपार्टमेंट है, वह टीवी में, रेडियो में, न्यूज़पेपर में सूचना या वार्निंग्स, चेतावनी जारी कर देता है। तो उनको इग्नोर नहीं करना चाहिए, नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। We should make a necessary arrangement to shift the essential household goods, domestic animals and vehicles etc. to safer places। और साथ ही हमें एक तरह से बिल्कुल आवश्यक सभी अरेंजमेंट करके रखने चाहिए ताकि हम जब भी इस तरह की प्रॉब्लम आए तो हमारे जो हाउस होल्ड गुड्स होते हैं, मतलब ज़रूरत के सामान होते हैं, और हमारे पालतू पशु होते हैं, व्हीकल्स होते हैं, इनको सेफ
कर प्लेस पर सुरक्षित स्थानों पर पहुंचा सके। इस तरह के अरेंजमेंट हमारे पास होने चाहिए। अवॉइड ड्राइविंग ऑन रोड्स थ्रू स्टैंडिंग वाटर एज फ्लड्स में हैव डैमेज द रोड्स। जब बाढ़ आ जाती है, पानी भर जाता है सड़क पर और वहाँ पर रोड डैमेज हो जाता है, तो उस समय आपको ड्राइविंग नहीं करनी चाहिए, गाड़ियाँ वगैरह उस पर नहीं चलानी चाहिए, क्योंकि जो फ्लड होती है उसके कारण रोड्स में बड़े बड़े गड्ढे हो जाते हैं और वहाँ पर एक्सीडेंट्स हो सकता है। एंड कीप रेडी टू फोन नंबर्स ऑफ ऑल इमरजेंसी सर्विस लाइक पुलिस, फायर ब्रिगेड एंड मेडिकल सेंटर्स। और साथ ही आपके जो ये सरकारी सेवाएं होती हैं, पुलिस की, फायर ब्रिगेड की, मेडिकल सेंटर्स की, इन सब के फ़ोन नंबर आपके पास होने चाहिए। ठीक है, यानी कि ज़रूरत पड़े तब हम इनको ढूंढना ना पड़े और उससे पहले ही हमारे पास क्या पहुंच जाए, सुविधा या सामग्री आसानी से पहुंच जाए। तो इसके लिए हमें इन सब के नंबर पहले से नोट करके रखने चाहिए। सम अदर प्रिकॉशंस इफ़ यू आर स्टेइंग इन अ साइक्लोन हिट एरिया। और कुछ और यहाँ पर कुछ सावधानियाँ दी गई हैं जो आप ऐसे जगह पर रहते हैं जहाँ साइक्लोन ज़्यादा आते हैं, तो वहाँ पर आपको इस तरह से सावधानी भी रखनी चाहिए। डो नॉट ड्रिंक वाटर दैट कुड बी कंटामिनेटेड। ऐसा पानी नहीं पीजिए जो कि कंटामिनेटेड हो, यानी गंदा पानी। ठीक है। ऑलवेज स्टोर ड्रिंकिंग वाटर फॉर इमरजेंसी। इमरजेंसी के लिए, आपातकाल वाली स्थिति के लिए हमेशा थोड़ा ड्रिंकिंग पानी, यानी कि जो पीने योग्य पानी होता है, उसको स्टोर करके रखना चाहिए। डू नॉट टच वेट स्विचेज एंड फॉलन पावर लाइन। इसके अलावा जो गीले स्विच हो जाते हैं बाढ़ के कारण या वर्षा के कारण, स्विचेज घरों में सीलन आ जाती है, गीले हो जाते हैं वे, तो उनको टच नहीं करें। और साथ में यदि कोई पावर लाइन नीचे गिर जाती है तो उसका ध्यान रखें, उसको टच ना करें, उसके ऊपर से ना निकलें। डो नॉट गो आउट जस्ट फॉर द सेक ऑफ फन। कुछ लोग क्या करते हैं, चलो तूफान आ रहा है, चक्रवात आ रहा है, समुद्र में देखने चलते हैं कैसे आता है, तो इस तरह से आपको सिर्फ मज़े करने के लिए इस तरह से बाहर नहीं निकलना चाहिए। डू नॉट प्रेशराइज द रेस्क्यू फोर्स बाय मेकिंग अनड्यू डिमांड। यदि आप बाढ़ में फंसे हुए हैं और यहाँ पर आपके कोई रेस्क्यू फोर्स आती है, मतलब बचाव दल आपको बचाने के लिए आते हैं, सामग्री पहुँचाने आते हैं, तो उनको आपको अनड्यू डिमांड्स, यानी कि कुछ अनचाही उनके सामने मांग नहीं रखनी चाहिए, उनको प्रेशराइज नहीं करना चाहिए, जिस तरह से वे कहते हैं काम करना चाहिए। कोऑपरेट एंड हेल्प योर नेबर्स एंड फ्रेंड्स। और आपके आसपास जो नेबर्स हैं, पड़ोसी हैं, यदि वे आपसे ज़्यादा मुसीबत में हैं तो उनके साथ कोऑपरेट करना चाहिए, उनकी हेल्प करनी चाहिए। ठीक है। देन यहाँ पर एक बॉक्स दिया गया है, ऊपर ये डायग्राम है, इसमें जो टॉर्नेडो होता है वह कैसा होता है दिखाया गया है। टॉर्नेडो आप देख सकते हैं कि यह जो ऊंचा होता है, यानी कि काफ़ी विशाल होता है, स्काई से ज़मीन की तरफ ये आता है और अपने साथ कई चीज़ों को उड़ाकर ले जाता है। देन यहाँ पर एनीमोमीटर के बारे में बताया गया है। वी हैव लर्न दैट ऑल स्टॉर्म्स आर लो प्रेशर सिस्टम। हमने यहाँ पर देखा कि जितने भी स्टॉर्म आते हैं, आंधी तूफान आते हैं, साइक्लोन, थंडर स्टॉर्म या टॉर्नेडो आते हैं, इन सभी में एक लो प्रेशर सिस्टम बन जाता है। तो यहाँ पर विंड स्पीड प्ले एन इम्पॉर्टेंट रोल इन द फॉर्मेशन ऑफ स्टॉर्म। और यहाँ पर तूफानों को बनने के लिए विंड स्पीड एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करती है, यानी कि धीरे धीरे आपकी हवाओं की गति बढ़ने लगती है तूफान आने पे पहले। इट इज़ देयरफॉर इम्पॉर्टेंट टू मेजर द विंड स्पीड। तो इसलिए ये ज़रूरी हो जाता है कि आप हर समय विंड स्पीड पर नज़र रखें। ठीक है। विंड स्पीड किसी समय पर क्या है वही निर्धारित करेगी कि थोड़े आने वाले समय में विंड स्पीड क्या रहेगी। द इंस्ट्रूमेंट दैट मेजर द विंड स्पीड इज कॉल्ड एनीमोमीटर। तो आपको यहाँ पर नीचे जो डायग्राम दिखाया गया है, इसमें ये एनीमोमीटर है। ये क्या नापते हैं, आपकी विंड की गति और विंड की दिशा, दोनों को आपको बताते हैं कि अभी जो हवा चल रही है उसकी गति क्या है और उसकी स्पीड क्या है और किस दिशा में वह चल रही है। एन एनीमोमीटर फॉर मेजरिंग द स्पीड ऑफ विंड। यहाँ पर एनीमोमीटर बताया गया है और ये आपके जो इंडियन मेटेरोलॉजिकल डिपार्टमेंट है न्यू दिल्ली, वहाँ से इन तस्वीरों को लिया गया है। ओके, नाउ आवर लास्ट टॉपिक इज 8.8 एडवांस टेक्नोलॉजी हैज़ हेल्प्ड। हमारी जो आजकल उन्नत प्रौद्योगिकी है, जो टेक्नोलॉजी है, वे भी हमारी काफ़ी सहायता करती है। पहले इतनी सुविधाएं नहीं थी जो आज की तारीख में मौजूद हैं। दिस डेज वीज आर बेटर प्रोटेक्टेड। आज की तारीख में हम ज़्यादा सुरक्षित हैं इस टेक्नोलॉजी की वजह से। इन द अर्ली पार्ट ऑफ लास्ट सेंचुरी कोस्टल residents may have had less than a day to prepare or evacuate their homes from an oncoming cyclone। तो जो हमारी लास्ट सेंचुरी थी, बीती हुई शताब्दी में
जो लोग थे उनको एक दिन से भी कम समय मिलता था अपने आप को बचाने के लिए या अपने आप को सेफर प्लेसेस पे पहुंचाने के लिए। मतलब उनको सूचना काफ़ी लेट मिलती थी। बिल्कुल साइक्लोन आ जाता था, चक्रवात या टॉर्नेडो आ जाता था, तब उनको पता चलता था। द वर्ल्ड टुडे इज़ वेरी डिफरेंट। और आज की तारीख में जो दुनिया है, वर्ल्ड है, यह काफ़ी अलग है। थैंक्स टू सैटेलाइट एंड रडार्स। अभी हमारे पास सैटेलाइट है और रडार है। सैटेलाइट्स हमारे उपग्रह होते हैं, आर्टिफिशियल उपग्रह, जो कि पृथ्वी के आसपास घूमते रहते हैं अंतरिक्ष में, और ये हमें सभी सूचनाएं भेजते रहते हैं कि इस जगह मौसम का क्या हाल है। और कहीं इनको ऐसा लगता है कि यहाँ पर मौसम बिगड़ने वाला है, साइक्लोन आने वाला है, तो ये तुरंत सूचनाएं हमें भेजते रहते हैं। हमने जैसे ऊपर पढ़ा कि हमारा इंडिया में एक मीटेरोलॉजिकल डिपार्टमेंट बना हुआ है, मौसम विज्ञान संबंधी एक डिपार्टमेंट होता है जो इन सभी चीज़ों पर नज़र रखता है। इसी तरह से प्रत्येक देश में भी इस तरह की चीज़ें होती हैं, डिपार्टमेंट होते हैं। तो ये जो सैटेलाइट्स और राडार्स होते हैं, अ साइक्लोन अलर्ट और साइक्लोन वॉच इज इशूड 48 आवर्स इन एडवांस ऑफ एनी एक्सपेक्टेड स्टॉर्म एंड अ साइक्लोन वार्निंग इज इशूड 24 आवर्स इन एडवांस। तो यदि समुद्र में कहीं भी इस तरह से साइक्लोन उठता है, चक्रवात उत्पन्न होता है, तो 48 घंटे पहले यानी 2 दिन पहले इस तरह से बता दिया जाता है कि यहाँ पर एक्सपेक्टेड है, स्टॉर्म आने वाला है या आ सकता है। इस तरह से चेतावनी दे दी जाती है। और यदि वास्तव में साइक्लोन पहुँचने वाला होता है और वह और ज़्यादा हानिकारक हो जाता है, तो 24 घंटे पहले साइक्लोन की चेतावनी या वार्निंग इशू कर दी जाती है। द मैसेज इज ब्रॉडकास्ट एवरी आवर 2 और हाफ आवर व्हेन अ साइक्लोन इज नियरर द कोस्ट। और जब साइक्लोन कोस्ट पर पहुंचने वाला होता है तो हर 1 घंटे में और आधे घंटे में यहाँ पर मैसेज ब्रॉडकास्ट किया जाता है कि साइक्लोन इस गति से इस जगह पर बिल्कुल आने वाला है और टकराने वाला है। सेवरल नेशनल एंड इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन कॉरपोरेट टू मॉनिटर द साइक्लोन रिलेटेड डिजास्टर्स। और बहुत सारी जो हमारे देश हैं वर्ल्ड में, उनकी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, अंतर्राष्ट्रीय संगठन है। तो ये बहुत सारे राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय संगठन सभी आपस में कोऑपरेट करते हैं, मतलब एक दूसरे का सहयोग करते हैं और इन मौसम संबंधी घटनाओं को मॉनिटर करते हैं, उनकी देख रेख करते हैं, उनकी जानकारी रखते हैं, ठीक है। और जो साइक्लोन रिलेटेड डिजास्टर होते हैं उनसे लोगों को बचाने का ये भरपूर प्रयास करते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में ये लोगों को बचा पाते हैं। चक्रवात या तूफान आने से पहले ही लोगों को डिस्प्लेस कर देते हैं, सेफर प्लेसेस पे पहुंचा देते हैं। तो इस तरह से जो टेक्नोलॉजी है हमारी आजकल की, उन्नत टेक्नोलॉजी, एडवांस टेक्नोलॉजी हम इसको कह सकते हैं, ये हमें साइक्लोन से या चक्रवात से, तूफानों से बचाने में काफ़ी हेल्प करती हैं। ओके, तो इस तरह से हमारा चैप्टर यहाँ पर एंड होता है। और कुछ कीवर्ड्स जो इस चैप्टर में आए हैं इनको आपको ज़रूर याद रखना है। एनीमोमीटर, ये हमने पढ़ा है वायुमापी, जो कि आपकी वायु की गति और वायु की दिशा दोनों बताता है। देन साइक्लोन यानी चक्रवात होता है। हरिकेन, आपके हरिकेन जो होते हैं या अमेरिका में इनको हरिकेन हम कहते हैं। देन लाइटनिंग यानी बिजली गिरना, तड़ित, झंझा होना, लो प्रेशर होना। जब तूफान आते हैं तो वहाँ पर जो वायु होती हैं वह हट जाती हैं, ऊपर की ओर उठ जाती हैं गर्म होके, तो वहाँ पर लो प्रेशर का रीजन बन जाता है। देन मानसून विंड, जो मानसूनी पवनें चलती हैं समुद्र से धरती की तरफ या अर्थ की तरफ, उनको मानसून विंड कहते हैं, जो अपने साथ बारिश लेकर आती हैं, बादल लेकर आती है। देन प्रेशर क्या होता है, वायु क्या करता है, दबाव डालता है। हमारे ऊपर जितनी भी वायु भरी हुई है एटमॉस्फेयर में, वे आसपास की चीज़ों पर क्या डालती हैं, प्रेशर डालती हैं, जिसे हम एयर प्रेशर कहते हैं। थंडर स्टॉर्म, थंडर स्टॉर्म यानी होता है तड़ित झंझावात, जिसमें आपके ज़ोरदार बारिश होती हैं, हवाएं चलती हैं, बिजली कड़कती हैं, ऐसी कंडीशन को हम थंडर स्टॉर्म कहते हैं। टोर्नेडो आपके बवंडर होता है, जो आपके अमेरिका और अफ्रीका जैसे देशों में बहुत ज़्यादा आते हैं, इंडिया में ये काफ़ी कम आते हैं। देन टाइफून, जापान और फिलीपींस जैसे देशों में साइक्लोन को टाइफून कहा जाता है। विंड फ्लो पैटर्न, और हमने विंड फ्लो का पैटर्न भी स्टडी किया है कि किस तरह से पृथ्वी के अनइवन हीटिंग होने के कारण या लैंड और वाटर के अनइवन हीटिंग होने के कारण विंड एक निश्चित गति में गति करती है, एक निश्चित दिशा में गति करती है। ओके, तो यहाँ पर आपने पूरे चैप्टर में क्या सीखा, इन सभी चीज़ों को भी आप एक बार दोबारा पढ़ लें, ये आपके लिए अच्छा होगा, ठीक है। देन नेक्स्ट पार्ट में, पार्ट नंबर 5 में हम इस चैप्टर की एक्सरसाइज को सोल्व करने वाले हैं। टोटल इसमें 8 क्वेश्चन है, नो देयर आर टोटल 9 क्वेश्चन इन दिस चैप्टर। सो मिलते हैं आपसे पार्ट नंबर 5 में। और आप याद रखिए, यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा लें। ओके, थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।